दोस्तों, जीना चढ़ाने के लिए मैं आपको एक शॉर्टकट फॉर्मूला बताता हूँ। अगर आपका जीने का स्टेप आपका फाइनल ये आ रहा है तो इसके आगे आपको टेपर कहाँ से मारना है वो आपको दिखाता हूँ। ये आप देख सकते हैं, जो पहला स्टेप आपका बनता है उसके नीचे से आप 18 इंची सीधा नाप लें और 18 इंची के बाद से जहाँ 18 इंची आ रहा है वहाँ से जो है ढलाई की जो नीचे का टेपर है वो तली आ जाएगी आपकी। और यहाँ आपका ये प्रोसेस बिल्कुल ठीक है। और ऊपर के जीने में आपको 4 इंची जगह मिल जाती है। आप देख सकते हैं ये हमारा स्टेप हो जाता है 12 इंची का। ये 12 इंची का हमारा स्टेप हो गया और उसके बाद में आपको ये मात्र 4 इंची आगे जगह मिल जाती है हर स्टेप पे। तो आपका जीना बिल्कुल आरामदायक चल जाएगा।